अस्सलाम वालेकुम सही। ये बाईपास जरिए अपनी फुल कमज़ोर थी गई है। ये लेकिन ये पानी है सारा। ये तो यही टाइम अस नादरन बाईपास से खड़े हैं। आवाम जरे नाले नाला नहीं तोड़ा फिर ना हम भी कह गया फिर रात लुड़ जाई उठू में लुड़दा पे अंदर नाली अखबाम सारे गल्लां ते बाकी अलाम अपने सिविल हॉस्पिटल से पास कोई खतरा अल्लाह पाक ते बाकी फेक को चलदे पे कोई नहीं कि में हक साथ दिखते में ए है सही गेट थी गई इस टाइम खड़ी है 9 फुट ते सॉरी 8 फुट ते पानी की जी पिछा फुल कमी थी गई। अल्हम्दुलिल्लाह पानी डाउन थींदा वेंदे दरिया तो ही डाउन थींदा वेंदे। ये तो वैसे फ्लड आया खड़े तो ये तो हूँ फिलहाल हूँ सतह ते ही खड़े। बाकी फिलहाल हुकूमती इकदाम मतलब कोई गंदे नाले तरोड़न की कोई भी यो समझ कह नहीं। वो फुल गंदा नाला जरा सेफ पे।